आज मैं आपके लिए ऐसी कमाल की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे देखने के बाद पिज़्ज़ा हो, बर्गर हो, सभी भूल जाएंगे और हर दफ़ा आप इसे ही बनाना पसंद करेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा मज़ेदार और क्रिस्पी क्रंची ये नए स्नैक्स आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो चलें जी, अपनी मज़ेदार और ज़बरदस्ती रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो इन्हें बनाने के लिए सबसे पहले जो चीज़ चाहिए वो है चावल। और चावल यहाँ पर आप कोई से भी ले सकते हैं, जो घर में टोटा चावल होते हैं बारीक वाले वो भी ले सकते हैं। जो आपके पास चावल पड़े हों वो आप ले लीजिए। सिर्फ 1 कप लेने हैं, ठीक है। लेने के बाद आपने इनको भिगो देना है कम से कम भी 1 से 1.5 घंटे के लिए, ठीक है। इन्हें हम भिगो कर रख देते हैं, तब तक हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग में सबसे पहले से 2 से 3 चम्मच हमने ले लिया है ऑयल, और उसके साथ मैंने इसमें एक छोटी प्याज जो है चॉप करके हमने इसमें डाल दी है। प्याज डालने के बाद हल्का हल्का सा हम प्याज को ब्राउन कर लेंगे, बहुत ज़्यादा भी इसका कलर चेंज नहीं करेंगे। जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा सा सॉफ्ट होगा तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसे भी हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे, ताकि इसके अंदर से बहुत अच्छी सी अदरक और लहसुन की खुशबू आए। तो जैसे ही आप देखें कि इसके अंदर से अदरक लहसुन की खुशबू आ रही है तो फिर इसके अंदर हम डाल देंगे सब्ज़ मिर्चें। आज के जो स्नैक्स हैं ना वो बहुत ज़्यादा मज़े के बनेंगे, क्योंकि इसको हम ना तो आटे से बना रहे हैं, ना ही मैदे से, ना सूजी से। तो चावल से बनाएंगे, थोड़े डिफरेंट बनेंगे, मज़े के बनेंगे। 1 चम्मच मैंने डाल दी है सब्ज़ मिर्च, इसे भी हम कुछ देर के लिए भून देंगे। उसके बाद इसके अंदर मैं ऐड करी हूँ 1 अदद टमाटर, और टमाटर डालने के बाद इससे भी हम कुछ देर के लिए भून लेंगे, जब तक ये जो टमाटर है ना वो थोड़ा सा सॉफ्ट नहीं हो जाता। तमाम चीज़ें जैसे ही हल्की हल्की से सॉफ्ट होंगी तो इसमें हम डाल देंगे स्पाइसेस। तो तमाम स्पाइसेस जो हैं आप अपनी मर्ज़ी से कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसे आपका दिल करे। यहाँ पर मैंने 1/3 चम्मच मैंने डाल दिया इसमें नमक का, उसके साथ थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ, और तकरीबन आधा चम्मच मैं इसके अंदर डाल रही हूँ लाल मिर्च का। इन तमाम मसालों को डालने के बाद अब हम मसाले को भूनेंगे अच्छी तरह से, जब तक कि मिर्चों का जो कच्चापन है वो ख़त्म नहीं हो जाता। यहाँ पर अगर आपको लगे कि इसमें पानी का छींटा लगाने की ज़रूरत है तो थोड़ा सा ज़रूर लगा लीजिएगा, ताकि मसाले को हम अच्छी तरह से भून लें। मसाले की अच्छी तरह भुनाई करने के बाद यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुछ सब्ज़ियाँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने शामिल कर दी है, एक मेरे पास थी शिमला मिर्च, इस तरह से करके हमने लंबाई में काटी हुई थी, इसे डाल देंगे। तकरीबन आधा कप है यहाँ पर बंद गोभी का, इसे भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। यहाँ पर अगर आपका दिल करे कुछ और अपनी पसंद की सब्ज़ी ऐड करने को तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं, जैसे आपका दिल करे। 1 अदद मेरे पास गाजर थी, इसे भी मैंने कश करके इसके अंदर डाल दिया है। इन तमाम चीज़ों को हमने इसमें डाल दिया। डालने के बाद अब हमने इन तमाम चीज़ों को पका लेना है इसके अंदर। बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाएंगे, बस इतना अच्छी तरह से पकाएंगे कि तमाम चीज़ें जो है ना वो हल्की हल्की सॉफ्ट हो जाएँ, नरम हो जाएँ। तो इस तरह से अच्छी तरह से चम्मच चलाते रहेंगे, मीडियम फ्लेम पर इसे हम पका लेंगे, ताकि तमाम चीज़ें अच्छी तरह से पक जाएँ। इस मसाले के अंदर इनका टेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा मज़े का आएगा। तो इस तरह ढेर सारी जब आप सब्ज़ियाँ डालकर ये स्नैक्स बनाएंगे तो वाकई एक तो बहुत ज़्यादा हेल्दी बनेंगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे बहुत अच्छी तरह से भून लिया है। तमाम सब्ज़ियाँ जो हल्की हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ तकरीबन आधा कप इसमें ऐड कर रही हूँ चिकन। ये श्रेड किया हुआ है, टोटली ऑप्शनल है, अगर है तो डाल लें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ सब्ज़ियों के साथ भी बना सकते हैं। यहाँ पर चिकन ऐड करने के बाद दोबारा से हल्का हल्का से इसे भून लेंगे, ताकि तमाम जो मसाला है वो चिकन भी के साथ इस तरह से अच्छी तरह से लग जाए और उसका टेस्ट जो है वो थोड़ा सा मज़े का बन जाए। अब यहाँ पर हम इसकी भुनाई करेंगे अच्छी तरह से, कम से कम भी 1 से 2 मिनट के लिए आपने इसे अच्छी तरह भून लेना है। जब अच्छी तरह इसकी भुनाई हो जाए तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे थोड़ा सा मसाला, तकरीबन आधा चम्मच यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ इसमें गरम मसाला, थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ धनिया पाउडर, और इसके साथ ही हम इसमें शामिल कर देंगे सब्ज़ धनिया। सब्ज़ धनिया भी डाल देंगे। डालने के बाद अब इन तमाम चीज़ों को फिर से अच्छी तरह से भून लेंगे। बहुत ज़्यादा देर भी इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस इस तरह से करके आपने तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद 1 से 2 मिनट भूनेंगे, और उसके बाद यहाँ पर माशाल्लाह मसाला तैयार हो चुका है, इसे हम उतार देंगे और अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। यहाँ पर हमें चावल जो है हमने भिगो कर रखे हुए, तो अच्छी तरह से ये देखें 1 घंटा तकरीबन इसे भी हो चुका है भीगे हुए। और चावल को आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कितना ज़्यादा ये देखें गल चुके हैं, क्योंकि तकरीबन 1 घंटे से थोड़ा ज़्यादा ही टाइम हो चुका है। जब आप इसे हाथ से इस तरह से करके मैश करेंगे तो जो चावल है ना वो बहुत अच्छी तरह से ये देखिए इस तरह से करके टूट रहे हैं, बिल्कुल बारीक बारीक हो रहे हैं। इसका मतलब है कि आपने इसको अच्छी तरह से भिगोना है, अगर हो सके तो घंटे से भी ज़्यादा इसे भिगो कर रख दें। अब तमाम पानी हमने निकाल दिया। निकालने के बाद तमाम जो चावल हैं, इस तरह कोई भी आप जग ले लीजिए, उसके अंदर हम डाल देंगे, क्योंकि हमने इसको अब ग्राइंड करना है अच्छी तरह से। अब इसके अंदर मैं ऐड करी हूँ 1 अदद मीडियम साइज़ का आलू था, ये कच्चा आलू है, ये मैंने इसके अंदर डाल दिया। अगर आपके पास
उबला हुआ आलू हो तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं, कच्चा हो या उबला हुआ दोनों आप ऐड कर सकते हैं। अब इसे ग्राइंड करने के लिए हमने इसमें डाल दिया 1/4 कप पानी, ठीक है। 1/4 कप पानी डालिएगा, यानी कि 1 कप का चौथा हिस्सा पानी आपने डालना है। और अब आपने इसको ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल स्मूथ सा इसका पेस्ट बना लेना है। पानी ज़्यादा नहीं डालिएगा वरना ये पतला हो जाएगा तो आगे चल के हमारी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो अच्छी तरह से ये देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त सा हमारा बैटर तैयार हो चुका है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ तकरीबन 2 चम्मच पिसी हुई प्याज मैंने इसके अंदर डाल रही है, इसे मैंने चॉप किया हुआ था। थोड़ा सा इसके अंदर मैं ऐड करने लगी हूँ सब्ज़ धनिया। सब्ज़ धनिया डालने के बाद अब हमने इसके अंदर शामिल करना है थोड़ा सा नमक, टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं, तकरीबन आधा चम्मच से थोड़ा सा कम डाल दिया है। उसके साथ थोड़ी सी काली मिर्च डाल दी है, थोड़ा सा ज़ीरा डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देंगे। इन तमाम चीज़ों को डालने के बाद अब हमने इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इसको ना। तो जब आप देखें कि तमाम चीज़ें जो हैं इसके अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी हैं, बड़ा ज़बरदस्त स्मूथ सा हमारा जो बैटर है वो तैयार हो चुका है, तो फिर हम इसे पकाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर पहले आपने इसको तसल्ली से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर आप इस बैटर की कंसिस्टेंसी को एक दफ़ा देख लीजिए कि इससे ज़्यादा पतला ना हो, ठीक है। अगर पतला होगा तो फिर ये आगे चल के रेसिपी नहीं बनेगी। तो आपने कोशिश करनी है कि इसको ग्राइंड करते हुए पानी थोड़ा कम ही डालें। अब यहाँ पर मेरे पास इस तरह का छोटा सा सॉस पैन था, मैं इसके अंदर से बना रही हूँ। और सबसे पहले तो हमने इसमें ऑयल लगा लेना है अच्छी तरह से। ऑयल लगाने के बाद अब ये जो है ना, मैंने इसके अंदर 2 चम्मच, ये थोड़े से बड़े हैं, 2 चम्मच भरकर तकरीबन हाफ़ बैटर जो है ना, हाफ़ से थोड़ा सा कम जो है वो मैंने इसके अंदर डाल दिया। 2 चम्मच भरकर मैंने इसके अंदर डाल दिए। डालने के बाद अब आपने इसको हल्का-हल्का सा इस तरह से चम्मच की मदद से सेट भी कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसके ऊपर लगा देना है ढक्कन, ठीक है। कोई भी ढक्कन लगा दीजिए और इसे 2 मिनट के लिए आपने बिल्कुल हल्की दम वाली फ्लेम के ऊपर छोड़ देना है। फ्लेम हाई मत रखिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो ऊपर से है ना, हल्का-हल्का सा आपको साइडों से नज़र आ रहा है कि पकना शुरू हो चुका है। थोड़ा-सा जहाँ से वाइट है ना, वहाँ से अभी थोड़ा-सा कच्चा है। तो ये जो हमने फिलिंग बनाकर रखी हुई थी ना, ये तमाम फिलिंग जो है ना वो हम इसके अंदर डाल लेंगे। यहाँ पर तकरीबन जो है मैंने 2 इस तरह के ये पराठे बनाए हैं इस तरह के। अगर आपने बनाने हो तो आप इसमें 1 भी बना सकते हैं, नहीं तो 2 भी बना सकते हैं। तो आधी से ज़्यादा फिलिंग जो थी ना, मैंने इसके अंदर ये देखिए इस तरह डाल दिया। आपने अच्छी तरह से डालनी है, भर-भर के डालनी है। और उसके बाद आपने चम्मच की मदद से इसको प्रेस करना है ताकि तमाम जो फिलिंग है ना अच्छी तरह सेट हो जाए, ठीक है। अब जो बाकी बचा हुआ बैटर था ना, वो आपने इसके ऊपर डाल देना है, ये देखिए इस तरह से करके। तमाम बैटर इसके ऊपर डालने के बाद चम्मच की मदद से अब आपने ये जो इसके किनारे हैं ना, वहाँ तक आपने इसको अच्छी तरह से लेना है ताकि जो नीचे वाली साइड है ना उसके अंदर तक ये बैटर चला जाए, ताकि ये खुले बिल्कुल नहीं, अच्छी तरह से बंद हो जाए, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, ये छोटे-छोटे से पॉइंट्स अगर आप इनको याद रखेंगे तो फिर ये बहुत ज़्यादा मज़े की रेसिपी बनेगी। हल्का-हल्का सा आपने ऑयल लगा लेना है, सेम हल्की दम वाली फ्लेम के ऊपर आपने इसको छोड़ देना है दोबारा से कम 2.5 से 3 मिनट, 3 मिनट छोड़ दीजिएगा। फ्लेम बिल्कुल हल्की सी हो, जैसे दम वाली फ्लेम होती है ना उतनी हो, ठीक है। तो अब ये देखिए तकरीबन 3 मिनट के बाद तमाम साइडें जो है ना, साइडों से ये देखिए पक चुका है। बस ये सेंटर जो है ना, यहाँ से वाइट है तो यहाँ से थोड़ा-थोड़ा सा कच्चा है। तो अब हम इसके ऊपर हल्का-हल्का सा कुकिंग ऑयल हो, आपके पास घी हो, वो इस तरह से करके आप लगा लीजिएगा। लगाने के बाद चम्मच की मदद से आप इसको मूव कर लीजिएगा कि इसके जो किनारे हैं ये छोड़ दें। ये देखिए इस तरह से करके मूव कर लेंगे। उसके बाद आपने इसकी साइड को चेंज कर लेना। अब साइड चेंज करने के लिए कोई प्लेट भी रख के आप इसकी चेंज कर सकते हैं, कोई मसला ना हो, या जैसे आपका दिल करे वैसे आप इसको इजीली चेंज कर सकते हैं। तो ये देखिए इसकी मैंने साइड चेंज कर दी है माशाल्लाह से। अभी ये ऊपर से थोड़ा-थोड़ा सा ना कच्चा है, यहाँ से आप देख रहे हैं ना, यहाँ से थोड़ा-सा कच्चा है, तो इसकी साइड जो है मैं फिर से चेंज करूँगी। ये देखिए मैंने दोबारा से इसकी साइड चेंज कर ली ताकि बहुत अच्छी तरह से ये ना कुक हो जाए। तो इसी तरह कोई प्लेट जो हो उसकी मदद से आपकी इसकी साइड जो है 1 से 2 दफ़ा आप इसकी चेंज कर सकते हैं। और माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा मज़ेदार टेस्टफुल से हमारी जो आज की रेसिपी है वो तैयार हो चुकी है। अब यकीन करें इतनी टेस्टी, इतनी मज़े की है कि पिज़्ज़ा हो, बर्गर हो, आप सभी भूल जाएंगे जब आप इसे बनाएंगे। और सबसे बड़ी बात, ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बनता है। तो यहाँ पर मैं आपको इसको कट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह से कितनी ज़बरदस्त इसकी फीलिंग है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये खाने में बेइंतहा टेस्टी है। तो जब आप बनाएंगे और खाएंगे तो आप वाकई इसकी तारीफ़ किए बिना रह नहीं पाएंगे। ये देखिए माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त बना है और बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। तो ऐसे ही मज़ेदार, ज़बरदस्त और टेस्टफुल सी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल का विज़िट ज़रूर करते रहें। बाकी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।